है GoPro Hero 2018 मॉडल और ये इसकी स्पेसिफिकेशंस है 10 मेगापिक्सल का कैमरा है इसका और 1080p 60 फ्रेम्स पर ये रिकॉर्ड करेगा और 10 मीटर तक ये वाटरप्रूफ है। इस साइड में देखते हैं क्या है, इस साइड में ये लिखा हुआ है कि 1440p 60 फ्रेम्स, मतलब ये 2.7K के अराउंड रिकॉर्ड करेगा। 4K रेजोल्यूशन इन्होंने नहीं दिया है, वो GoPro Hero 5 में और Hero 6 में है। ये Hero 2018 मॉडल है और ये 1 ईयर की एक्सटेंडेड वारंटी दी है। और ये यहाँ पे एसेसरीज के बारे में बता रखा है, जैसे ये हाउसिंग किट है और बैटरी है, ये भी इसकी माउंट्स है, 2 माउंट्स है, एक डेटा केबल है। अभी खोल के देखेंगे और तो कुछ नहीं है, खोलते हैं इसको, खोलते कहते हैं इसको। वारंटी कार्ड है और इसको संभालना ज़रूरी है। मैं रख देता हूँ। यहाँ से नीचे इन्होंने डायरेक्शन दे रखी है, यहाँ से ही ऐसे खुल जाएगा। इससे निकालने के लिए यहाँ पे इसमें दे रखा है कि कैसे निकालते हैं। तो इसको प्रेस करके स्लाइड कर देंगे और ये निकल जाएगा। देखते हैं इसके साथ एक्सेसरीज कौन कौन सी आई है, कैसे कैसे यूज करना है इसको, क्या क्या इसमें चीजें सही। ये स्टिकर्स बाइक पे लगाने के लिए, हेलमेट पे लगाने के लिए, जहाँ मर्जी आप लगाओ। और ये GoPro का स्टैंडर्ड मैनुअल है। ये डेटा केबल आई है, एक C टाइप है, ये C टाइप डेटा केबल यूज किया है GoPro ने। एक ये कर्व माउंट है, देख सकते हो आप, कर्व सरफेस के लिए है। हेलमेट वगैरह पे जैसे अपने ऊपर लगाना हो तो कर्व सरफेस लगता है ये माउंट। ये फ्लैट माउंट है, ये फ्लैट सरफेस के लिए है। और 3M टेप यूज की है। और ये GoPro की बैटरी की स्पेसिफिकेशंस दिखा देते हैं। ये है 3.87 वोल्ट और 1220 mAh। तो अब देखते हैं हम इसमें बैटरी डाल के ये ऑन कैसे होता है। तो ये बैटरी है और इसमें हमें इस तरह से ये डाल देना है। तो ये बैटरी डालने के बाद में ऐसे ऑन होगा। ये बैटरी इसमें आपको पहले चार्ज करनी पड़ेगी, पहले से चार्ज की हुई बैटरी नहीं आएगी। तो ये सारे आपको इसमें ऑप्शंस मिलेंगे, टाइम लैप्स फोटो, टाइम लैप्स वीडियो, बर्स्ट फोटो वीडियो में ध्यान रखना 4K रेजोल्यूशन नहीं मिलेगा इसमें आपको, रेजोल्यूशन मैक्सिमम आपको 2.7K मिलेगा। ये है इसकी सैम्पल वीडियोस वगैरह भी दिखाता हूँ थोड़े टाइम में।